हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज हम आपको पैंट की कटिंग बताएंगे। अब ये हमारा कपड़ा है, ये हमने काट लिया पर आपको हम बता रहे हैं। इसकी लेंथ है 34 इंच। इसको हम ऊपर लेंगे 1.5 इंच, यहाँ पे 1.5 इंच छोड़ेंगे। उसके बाद यहाँ 34 आ गया। 34 के बाद यहाँ पे 2 इंच प्लस करेंगे। 2 इंच प्लस 34 इंच की लंबाई। बंद कर दो। इसके बाद हम लेंगे हिप का 1/4। जैसे मेरी हिप है 34, उसका 1/4 आया 8.5। 8.5 के बाद हमने लिया 2.5 इंच प्लस। आप 2 इंच भी ले सकते हो। हिप का 1/4, उसमें 1.5 इंच प्लस ऊपर छोड़ेंगे 1.5 इंच। यहाँ पे आया हमारा जैसे कि 9.5, उसमें हमने 1.5 इंच प्लस कर लिया 11.5। उसके बाद हिप का 1/12 कर, यहाँ की गोलाई आसन की, उसका हम ऐसे लेंगे हिप का 1/12। उसके बाद आएगा 2.5, 34 का 2.5 आएगा। 2.5 को हम लेंगे आधा। आधा करने के बाद हमारा है 1.25। 1.25 पे हमने फिर यहाँ पे गुलाई दे दी 1 इंच लेके। जितना भी अब हम लेंगे बॉटम, जितना भी आपका बॉटम है उसको पूरा ले लेना है, उसमें कोई प्लस नहीं करना। जैसे मेरा 6 आएगा तो 6 ही लेके निशान लगा के काट देनी है। अब सेकंड पार्ट काटेंगे हम। स्टार्ट। अब ये सेकंड पार्ट, इसके ऊपर हम फर्स्ट पार्ट रखेंगे। स्टार्ट। फर्स्ट पार्ट रखने के बाद पहले हम यहाँ पे लेंगे ऊपर 1.5 इंच प्लस करेंगे। 1.5 इंच प्लस करके 1.5 इंच प्लस किया। उसके बाद ये वाला स्केल लेना है, यहाँ पे रख के ये फर्स्ट पार्ट है इसके कोने पे लगाना है ऐसे निशान। जो 1.5 इंच है ना, 1.25 इंच इसके बाद लेनी है हमें 2.5 इंच। जो हमारे के बाद जो हमारा हिप का 12वां हिस्सा था उसका 2.5 इंच यहाँ पे लेना है। ये 1.5 इंच जहाँ ख़त्म होएगा वहाँ के उसके आगे। इसके बाद हमें यहाँ पे 2.5 इंच प्लस करना है। आप 2 इंच भी कर सकते हो। मैं थोड़े मोटे इंसान की बना रही इसलिए मैंने 2.5 इंच किया है। यहाँ पे बॉटम में भी 2.5 इंच करने के बाद इस स्केल को लगा के ऐसे निशान लगा के काट देना है आपको। मतलब उतना ही है जितनी हमें बॉटम चाहिए। जैसे 6 इंच इसमें हमने प्लस किया है तो 2.5 इंच 9.5। स्टार्ट। अब हम इन दोनों को यहाँ से कटिंग करेंगे। कटिंग करने के बाद ये सिल देंगे। अब हम पट्टी काटेंगे। पट्टी काटने के लिए हमें इसकी लंबाई लेनी है और इसको डबल कर लेना है। इसकी लंबाई लेने के बाद इसे डबल कर लेना है। डबल करने के बाद उसमें 1 इंच प्लस कर लेना है। प्लस करने के बाद हम पट्टी काटेंगे। जैसे मेरा आ रहा है यहाँ पे, जैसे मेरी बेल्ट की लंबाई आ रही है 24 इंच, मैंने इसमें 1 इंच प्लस कर लिया। उसके बाद हमें चौड़ाई लेनी है 4.5 इंच।